आज आप लोगों को द साउंड ऑफ एफ और एफ साइलेंट के बारे में बताऊंगा। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। द साउंड ऑफ एफ या पीएच का साउंड फ होता है। एफ या पीएच का ध्वनि फ होता है। रूल नंबर 1 में एफ का साउंड फ बताते हैं। रूल नंबर 1, एफ बराबर फ। जैसे फैटल, फैटल मीन्स होता है घातक। फोर्ट, फोर्ट मीन्स होता है किला। फोर फादर, फोर फादर, फोर फादर मीन्स होता है पूर्वज। फ्रेम, फ्रेम मीन्स होता है ढांचा। फाउंडर, फाउंडर मीन्स होता है, फाउंडर मीन्स होता है संस्थापक। देखिए यहां पर एफ का साउंड फ है। फैटल, फैटल मीन्स होता है घातक। फोर्ट, फोर्ट मीन्स होता है किला। फोर फादर, फोर फादर मीन्स होता है पूर्वज। फ्रेम, फ्रेम मीन्स होता है ढांचा। फाउंडर, फाउंडर मीन्स होता है संस्थापक। पी एच बराबर फ। देखिए जिस वर्ड में पी एच हो वहां पर भी उसका साउंड फ होता है। जैसे फोन, फोन मीन्स होता है टेलीफोन। फ्रेज, फ्रेज मीन्स होता है वाक्यांश। अब यहां पर पीएच का साउंड फ है। देखिए फोन, फोन मीन्स होता है टेलीफोन। फ्रेज, फ्रेज मीन्स होता है वाक्यांश। रूल नंबर 2 में आप लोगों को बताऊंगा कि एफ या पीएच का प्रयोग करके आप मुस्लिम या हिंदू नेम कैसे बनाएंगे। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। रूल नंबर 2 में एफ या पीएच का प्रयोग करके कैसे मुस्लिम नेम या हिंदू नेम बनाएंगे। अगर आपको मुस्लिम नेम बनाना हो तो वहां पर एफ का प्रयोग करिए, और हिंदू नेम बनाना हो तो पीएच का प्रयोग करिए। जैसे कटरीना कैफ, कटरीना कैफ में एफ का साउंड फ होगा क्योंकि कटरीना कैफ मुस्लिम नेम है। और देख लीजिए जैसे काजी गफ्फार, काजी
गफ्फार भी मुस्लिम नेम है, तो यहाँ पर एफ का साउंड फ होगा। काजी गफ्फार। अब यहाँ पर एफ का साउंड फ है। पीएच का साउंड फ हमेशा हिंदू नेम बनाने के लिए होता है। जैसे फूल चंद, फूल चंद में पीएच का प्रयोग होगा, एफ का प्रयोग नहीं होगा। फूल चंद। फूलन देवी, PHOOLAN, फूलन देवी। फूलन देवी में पीएच का साउंड फ है और फूलचंद में भी पीएच का साउंड फ है। तो आप लोगों को एफ या पीएच का प्रयोग करके कैसे आप हिंदू नेम और कैसे मुस्लिम नेम बना सकते हैं, ये टॉपिक आपको विधिवत समझ में आई होगी। अब आप लोगों को एफ साइलेंट के बारे में बताऊंगा। साइलेंट एफ। एफ केवल एक जगह साइलेंट होता है, ओनली वर्ड, केवल एक वर्ड में। जैसे HALFPENNY, इसका साउंड हैपनी होता है, हैपनी। आप इसे हैपनी या हाफ पेनी पढ़ सकते हो और इसका हिंदी अर्थ होता है कांसे का सिक्का जो आधे पेंस के बराबर होता है। यदि आप इसका स्क्रीनशॉट न लिए हो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। यदि हमारा ये वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करना ना भूलें, और चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही मोटिवेशन वीडियो मिलते रहें। और इसका अगला पार्ट जल्द लेकर आएंगे। तब तक सभी भाइयों, मित्रों, बहनों जो देख रहे हैं उनको धन्यवाद करता हूं।